आज के बजट में बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं थी कि राहत होगी क्योंकि राहत की कोई बात होती नहीं क्योंकि इंटरिम बजट होता है तो इंटरिम बजट जो रहता है वो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट ही होता है गवर्नमेंट की तरफ से इसलिए टैक्सेशन में तो कोई चेंज होने की बात पॉसिबल भी नहीं होती इस बजट में लेकिन हम मान के चल रहे थे कि इस बजट में प्रोसीजरल इंप्रूवमेंट्स जो सरकार करना चाहेगी वो कर सकती है उसकी उम्मीद थी वो नहीं मिली है तो इसलिए टैक्सेशन में थोड़ा सी निराशा है कि टैक्स क्लैप तो चेंज नहीं होने वाला था कम से कम कुछ जो प्रोसीजर में इम्प्रूवमेंट हो जाना चाहिए था वो इम्प्रूवमेंट नहीं हुई है दूसरा आ, पुरानी टैक्स लाइबिलिटी के दस हजार और पच्चीस हज़ार रुपये जिनके बहुत पुराने आउटस्टैंडिंग थे 2009 से पहले के आउटस्टैंडिंग थे सरकार ने कहा है कि उसको रिकवर नहीं किया जाएगा तो 2009 और 10 के पहले के पुराने वाले रहने वाले लोग बहुत कम होंगे कि जिनके आउटस्टैंडिंग है इसलिए वो भी कोई ऐसी मेजर राहत नहीं है बजट में बहुत सारी बातें वित्त मंत्री जी ने कहा कही है कि टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाएगा रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा दिया जाएगा ये बातें अच्छी हैं मगर वो इंटेंशन है क्योंकि फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच है इस बजट में उससे ज़्यादा का बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं था उनके लिए भी बोलने का तो फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी स्पीच में टूरिज्म और महिलाओं के लिए गरीबों के लिए किसानों के लिए और युवाओं के लिए ये चार उन्होंने कहा है कि चार सेक्टर को जोर दिया जाएगा अगर ये वाकई मी बात होती सर काय सांगाल आजचं जो काही बजेट सादरीकरण करण्यात आलंय सर्वसामान्यांना काय दिलासा इंटरिम बजेट असल्यामुळे नमस्कार मी डॉक्टर सुहास असल्यामुळे याच्यात खूप असे डिटेल हे नव्हतं आम्हाला मला असं वाटतं पर्सनली की पूर्ण बजेटसाठी वाट पाहायला पाहिजे पण इट्स अ फॉरवर्ड लुकिंग बजेट सेक्टरसाठी टुरिझम ॲग्रिकल्चर बायोरी फायमरी या सेक्टरमध्ये जे प्रोव्हिजन गव्हर्नमेंटनी सांगितलेलं आहे ते खूप फॉरवर्ड लुकिंग आहे डेफिनेटली इलेक्शन इयर असल्यामुळे इलेक्शनला समोर ठेवून बनवलेलं बजेट आहे विच इज विच इज ओके रुलिंग पार्टीचा तो प्रोगेटिव्ह आहे बट हे जे काही बजेटमध्ये प्रोव्हिजन्स बांधल्या गेले आहेत त्याचं इम्प्लिमेंटेशन कसं होतं ह्याच्याकडे थोडंसं याच्याकडे थोडंसं लक्ष ठेवावं लागेल बट फॉवर्ड लुकिंग बजेट आहे बरेचसे प्रोव्हिजन्स आहेत टुरिझमसाठी विदर्भासाठी ॲग्रिकल्चर फिशरीज यासाठी खूप साऱ्या प्रोव्हिजन्स आहेत पण बघायला लागेल की ते कसं इम्प्लिमेंटेशन स्टेट गव्हर्नमेंट आणि सेंट्रल गव्हर्मेंटच्या माध्यमातून थँक्यू